दोस्तों, एक बार फिर से स्वागत है आपका हमारे YouTube चैनल हेल्थ टेक पे। फ्रेंड्स, आज हम बात करेंगे आस्थालीन सिरप के बारे में। ये सिरप क्या काम करता है, इसके क्या यूज हैं, क्या साइड इफ़ेक्ट हैं, फ्रेंड्स पूरी जानकारी देंगे। कृपया वीडियो को लास्ट तक देखें। तो फ्रेंड्स, बात कर ले रहे हैं आस्थालीन सिरप के बारे में। इस सिरप को सिप्ला कंपनी के द्वारा बनाया जाता है और फ्रेंड्स, इसकी एमआरपी की बात कर लें तो इसकी एमआरपी 16 रुपये है और ये 100 ml की पैकिंग में आता है। फ्रेंड्स, बात कर ले रहे हैं इसके फायदे के बारे में। तो फ्रेंड्स, इसमें साल्बुटामॉल सल्फेट होता है जो सांस की समस्या, सांस लेने में तकलीफ, खांसी, गले के इन्फेक्शन, गले में खराश, इस सब को दूर करने में किया जाता है। और फ्रेंड्स, बात कर लेते हैं इस सिरप को कितनी मात्रा में ले सकते हैं, इसके डोज क्या हैं। तो फ्रेंड्स, एक एडल्ट व्यक्ति इस सिरप को 10 ml सुबह शाम ले सकते हैं और अगर 10 साल से नीचे बच्चे हैं तो उन्हें 5 ml दे सकते हैं, या अपने डॉक्टर के परामर्श के अनुसार। इस सिरप को लेने से पहले अपने डॉक्टर से भी राय ज़रूर ले लेनी चाहिए। और फ्रेंड्स, बात कर लेते हैं इस सिरप के साइड इफ़ेक्ट के बारे में। तो फ्रेंड्स, इस सिरप के कुछ साइड इफ़ेक्ट हैं, जैसे सर दर्द, खांसी, सीने में जलन, सांस लेने में तकलीफ़, अनिद्रा, पेट में गैस बनना, एलर्जी, शरीर पे खुजली होना, ये सब इसके कुछ साइड इफ़ेक्ट हैं जो किसी किसी को हो सकते हैं, सबको नहीं होते हैं। तो फ्रेंड्स, अगर इस सिरप को लेने के बाद इन सब में से कोई समस्याएं आपको हो रही हों तो इस सिरप को बंद करके अपने डॉक्टर से तुरंत संपर्क कर लें। तो फ्रेंड्स, ये थी हमारी आज की जानकारी आस्थालीन सिरप के बारे में। वीडियो कैसी लगी हमें ज़रूर बताएं और वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक कर दें और हमारे चैनल पे पहली बार देख रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब भी कर लें, क्योंकि फ्रेंड्स, मैं इसी तरह हेल्थ से रिलेटेड वीडियो लाता रहता हूं और आपको दवाओं के बारे में नई नई जानकारी देता रहता हूं। तो फ्रेंड्स, मिलते हैं फिर अगली वीडियो में नई जानकारी के साथ।